दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर विजय वैद आज आपके लिए एक ऐसा वीडियो लेके आए हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, एक डाबर कंपनी की दवाई है, मेडिसिन है, और एक वैद्यनाथ की है। इन दवाइयों से जो हमने रिजल्ट लिए हैं वो आपके लिए शेयर करेंगे। तो जैसे कि ये वैद्यनाथ की सारी वादी बटी है, इसके बारे में बताएंगे। और ये चित्रक हरी तकी नाम से आती है, ये चटनी है, बहुत ही अच्छी है। और ये कहाँ कहाँ काम करती है दोस्तों? आयुर्वेदिक में पहली बार तो आप वो मेडिसिन लेते हैं, इलाज करते हैं आयुर्वेदिक दवाइयों से, तो अगर कोई भी दवाई आपको फायदा नहीं करेगी तो नुकसान भी नहीं करेगी। इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। और एलोपैथिक जो अंग्रेजी दवाइयाँ हैं वो साइड इफेक्ट आपको कर सकती हैं। बेशक रिजल्ट इसका थोड़ा देर से आता है, पर बीमारी को काट के लाती हैं। तो आइए दोस्तों, समय ना गंवाते हुए आपको बताते हैं ये कहाँ कहाँ काम करती हैं। जैसे कि ये दोनों ही मेडिसिन बड़ी कारगर साबित हुई हैं। हमने इनके रिजल्ट लिए हैं। वैसे तो मैं किसी कंपनी का प्रमोटर नहीं हूँ, कोई भी कंपनी मुझे तनख्वाह नहीं देती है। बाकी इन दवाइयों से, मेडिसिन से जो फायदे होते हैं, जैसे कि ये सारी वादी बटी है और ये डाबर की चित्रक हरी तकी है। तो दोस्तों इनके फायदे क्या हैं, वीडियो पूरी देखते रहना, तभी जानकारी मिलेगी। आप हजारों, 50,000, लाखों रुपए लगा देते हैं। अब बात करते हैं ये फायदा क्या क्या करती है। जैसे कि ये किसी को कान का रोग है, कान में कोई भी समस्या है, या नाक में कोई भी समस्या है, गले में कोई भी समस्या है, जैसे कि सर्दी, जुखाम, नचला, और गले का कोई इन्फेक्शन, नाक का कोई इन्फेक्शन, कान का कोई इन्फेक्शन। और ये इन्फेक्शन ज़्यादातर हमें क्यों होते हैं? क्योंकि सर्दी, जुखाम, नज़ला और गला खराब होना, ये मौसम जैसे ही बदलता है, उस समय भी हो सकता है, बरसात के महीने में भी हो सकता है। तो ये पुराना नज़ला, पुराना खांसी, पुराना जुखाम, दोस्तों वीडियो पूरा देखते रहना, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो जैसे कि पुरानी से पुरानी एलर्जी जो गले की, नाक की और कान की है दोस्तों, इसके ये दो दवाइयों के साथ आप बिल्कुल जड़ से ठीक कर सकते हैं। इसका सेवन कम से कम हमें सर्दियों में ज़्यादा करना चाहिए, गर्मियों में थोड़ा कम कर देना चाहिए। और इसमें जैसे कि ये 200 ग्राम का है, आप इसमें छोटा भी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये आपने लेना कैसे, इसकी आपने आधा चम्मच, जो 15 साल से आयु बढ़ी है वो बच्चे आधा चम्मच इसकी ले सकते हैं। और जो पूरे यंग हैं, जैसे 40-45 साल, तो वो 1 चम्मच से थोड़ा कम ही लें और गुनगुने पानी से इसको लेना है। तो अगर इसका लगातार सर्दियों में 3 महीने सेवन करते हैं तो पुराने से पुराना नज़ला, खांसी, जुखाम, गले का इन्फेक्शन, कान का इन्फेक्शन, नाक का इन्फेक्शन सारे ही खत्म हो जाता है। तो ये इन चीज़ों के लिए रामबाण औषधि है, बहुत ही रामबाण औषधि है। और आपको पता है कि डाबर और वैद्यनाथ, ये कंपनियां तो पूरे विश्व में अपना डंका बजा रही हैं और बहुत ही पुरानी कंपनियां हैं, बहुत ही अच्छी दवाई है इनकी। आजकल क्या है कि हम एलोपैथिक की तरफ बहुत ज़्यादा भागते हैं, अंग्रेजी दवाइयों की तरफ भागते हैं। इंजेक्शन हमें 5 लग जाएं, आराम तुरंत होना चाहिए। हम ये नहीं सोचते कि उसके साइड इफेक्ट कितने होंगे। अगर एक इंजेक्शन लगवाते हैं या एक टैबलेट अंग्रेजी खाते हैं, खानी चाहिए, अंग्रेजी दवाई खानी चाहिए, तुरंत रिलीफ के लिए, तुरंत आराम के लिए हमें खानी चाहिए, पर ज़्यादा समय तक नहीं खानी चाहिए। अगर ज़्यादा समय तक कोई दवाई यूज करनी है तो आप आयुर्वेदिक दवाई किसी भी कंपनी की, अपने जो आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं उनकी सलाह से आप उनकी सलाह लेके यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों अब ये सारे वादी बटी है, इसकी भी एक गोली सुबह, एक शाम, जिनके कान में प्रॉब्लम है, सर्दी, खांसी, जुखाम है। मेडिसिन दोनों सेम है, अगर ये नहीं लेते हैं तो ये ले सकते हैं, ये नहीं लेते हैं तो ये ले सकते हैं। बहुत ही बढ़िया दवाई है, बहुत ही अच्छी दवाई है। तो अपनी पुरानी से पुरानी जो एलर्जी होती है, खांसी, जुकाम, नज़ला, इसकी ये आराम के बहुत अच्छे तरह से आप सही कर सकते हैं अपनी बीमारियों को। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अगर मेरी दवाई बताने से ये फ़ायदा होता है आपको, तो हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना
और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अच्छे अच्छे वीडियो आयुर्वेदिक में हम डालते रहते हैं। और कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताना ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। दोस्तों, आपके इस वीडियो को आगे किसी को अगर आपको आराम हो जाता है, आगे किसी को बताते हैं, तो उनका हज़ारों रुपया इलाज में जो लगाते हैं वो बच सकता है आपके शेयर करने से। नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर विजय वैद्य।